दोस्तों आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और एक क्विक रिव्यू बोट के एक ब्लूटूथ स्पीकर का जो कि आता है 1000 के बजट में और ये एक वन ऑफ द बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर है इस प्राइसिंग में। तो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइज अगर बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर पैकिंग काफी अच्छी है। चलिए देखते हैं कि बॉक्स के पीछे हमें क्या स्पेक्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर इसके कुछ स्पेक्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि बताया गया है कि इसमें आपको 10 वाट का हाई फिडेलिटी साउंड मिलता है। आपको यहाँ पर ट्विन स्पीकर्स मिलते हैं स्टीरियो साउंड के लिए। यहाँ पर आपको एक पैसिव रेडिएटर मिलता है बहुत ही अच्छे बास के लिए। यहाँ पर आपको एक इनबिल्ट माइक्रोफोन भी मिल जाता है। और गाइस बोट ने यहाँ पे बताया है कि आपको 8 आवर्स की बैटरी बैकअप मिल सकती है इस स्पीकर में, तो ये यहाँ पर एक अच्छी बात है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। तो ये यहाँ से ओपन हो गया। चलिए हम इसे बाहर निकालते हैं। तो गाइस ये रहा हमारा स्पीकर। यहाँ पर फर्स्ट अपीयरेंस में ये काफी कूल लग रहा है। चलिए हम इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या देखने को मिलता है। यहाँ पर हमें बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स मिलता है। चलिए हम इसे बाहर निकालते हैं। गाइस ये रहा छोटा सा बॉक्स जो कि हमें इस बड़े बॉक्स के अंदर मिलता है। और इस बॉक्स में हमें मिलते हैं कुछ केबल्स, जिसमें से एक है इसका चार्जिंग केबल और यहाँ पर हमें एक ऑक्स केबल मिलता है। तो इस ऑक्स केबल के थ्रू आप अपने मोबाइल को इस ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट कर सकते हो। चलिए हम इसे साइड में कर देते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर स्पीकर कैसा है। तो गाइस ये रहा हमारा स्पीकर और ये थोड़ा सा हेवी है, लेकिन गाइस इसकी जो क्वालिटी है ये यहाँ पर काफी अच्छी है। गाइस अगर पर्सनली मैं अपनी बात करूँ तो मुझे बोट के जो प्रोडक्ट्स है वो काफी अच्छे लगते हैं, क्योंकि जो बजट में क्वालिटी देता है बोट ये काफी अच्छा होता है। यहाँ पर हमें एक मैट फिनिश मिलता है जो कि हल्का रबरी टाइप का है, लेकिन ये हाथ में बहुत ही अच्छा फील होता है। अगर इसके टॉप साइड की बात करूं तो यहाँ पर आपको एक पावर बटन मिलता है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम प्लस और माइनस के बटन मिल जाते हैं और यहाँ से आपको कॉल को डिस्कनेक्ट करने और कॉल को लेने का बटन मिल जाता है। यहाँ पर दोनों साइड आपको ट्विन स्पीकर्स मिलते हैं और यहाँ मिल जाती है आपको बोट की ब्रांडिंग। गाइस अगर लेफ्ट साइड की बात करूं तो यहाँ पर आपको एक 3.5 mm जैक मिलता है, जिसमें आप अपने ऑक्स केबल को डाल सकते हो। और यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका माइक। एंड गाइस यहाँ पर आपको एक स्ट्रैप दिया गया है, ये काफी अच्छी बात है, यानी आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते हो और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो गाइस चलिए हम इस ब्लूटूथ स्पीकर को अपने मोबाइल से कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो गाइस फाइनली मैंने इस ब्लूटूथ स्पीकर को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर दिया और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे ही आप इसे कनेक्ट करते हो यहाँ पर आपको एक ब्लू लाइट ब्लिंक होते हुए दिखती है। इससे पता चल जाता है कि आपका जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये आपके फोन से कनेक्टेड है। तो चलिए मैं इसके साउंड को ऑन करता हूं और इससे आपको इसकी साउंड क्वालिटी का अंदाजा हो जाएगा। तो गाइस आई होप आपको इसकी साउंड क्वालिटी का अंदाजा हो गया है। गाइस अगर मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो मुझे इसका साउंड काफी अच्छा लगा है। अगर आप बास वाले गाने सुनना प्रेफर करते हो तो आपको इसमें कमाल की बास मिलती है। अगर ट्रिबल वाले सॉन्ग्स की बात करूं तो आपको ट्रिबल भी यहाँ पर काफी अच्छा देखने को मिलता है, लेकिन बास जो है वो काफी अच्छा निकल के आता है। और गाइस ये स्पीकर छोटा सा है, लेकिन इससे जो हमें साउंड मिलती है वो काफी कमाल की है। अगर आप एक अच्छे बड़े रूम में भी हैं तो भी आपको इसकी साउंड वहां पे काफी अच्छी देखने को मिलती है और साउंड जो है वो काफी क्लियर है। गाइस अगर मैं कॉल क्वालिटी की बात करूं तो यहाँ पर मैंने कुछ कॉल्स करके भी देखे हैं, तो जो कॉल क्वालिटी है ये भी यहाँ पे काफी अच्छी देखने को मिलती है। गाइस मैंने इस स्पीकर को कुछ दिन यूज भी किया है और मुझे यहाँ पर 6 to 7 आवर्स की बैटरी बैकअप मिली है, तो ये यहाँ पे काफी अच्छी बात है। तो चलिए बात करते हैं इस स्पीकर के कॉन्स की। तो गाइस मुझे यहाँ पर ज्यादा कॉन्स देखने को नहीं मिले इस प्राइसिंग के अंदर, लेकिन ये जो स्पीकर ये थोड़ा सा हेवी है, तो ये यहाँ पर एक देखने वाली बात होगी। तो अगर आप इसे लेते हैं तो इसका जरूर से ध्यान रखिए।
तो गाइस ये था बोट रग्बी ब्लूटूथ स्पीकर का एक क्विक अनबॉक्सिंग और रिव्यू। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कीजिए और इसी तरह के और इंटरेस्टिंग वीडियो साथ ही साथ अनबॉक्सिंग ट्यूटोरियल्स गैजेट रिव्यूज के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सब्सक्राइब बटन वीडियो के नीचे मिल जाएगा और उसी के बगल में मिल जाएगी एक घंटी। तो जाते तो उस घंटी को जरूर बजाइए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल जाए। दोस्तों मेरा चैनल बहुत ही क्लोज है 5K सब्स के, तो अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर दीजिए ताकि मैं इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज आपके लिए लाता रहूं। तो मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, अपनी फैमिली का और अपने उसका। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।